अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इजहार खान। आप देख रहे हैं यूट्यूब। तो उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि 1.5 टन की आउटडोर की मोटर है, तो उसके बैरिंग जो है ना ख़राब हो चुके हैं, तो उसको हम ओपन करके बैरिंग चेंज करेंगे। तो उधर आउटडोर पे लगेगी तो मैं वीडियो नहीं बना सका, लेकिन अब उतार के आपको दिखाऊँगा। उसकी जगह हमने रिप्लेस कर दी है, इसको उस वाली जगह पे लगाएंगे जिधर से तार के हमने लगाई है। तो इसके हम बैरिंग चेंज करेंगे। आपको दिखाएंगे ये 40 वाट की मोटर है। तो इधर मैं आपको इसके डेटा दिखाने की कोशिश करता हूँ। उसके ऊपर जो स्टिकर लगा होता है, ये रोटेशन आप देख रहे होंगे, नज़र आ रहा है रूट इस तरफ को इस तरह चलना है। तो 0.45 से एम्पेयर लिखे हुए हैं, क्लास बी लिखी हुई है। तो अगर ऊपर से हम आएंगे तो YDK ये कंपनी है इसकी बहुत ज़्यादा मोटरें होती हैं। अक्सर मोटरें आप देखेंगे तो इसी कंपनी की लगी होती हैं। तो ये सिलाई मशीन की मोटर भी यही बनाते हैं। 220 से 240 वोल्ट है, 50 हर्ट्ज है। और आप देख रहे होंगे ये नीचे लिखा हुआ है 40 वाट, उसके आगे लिखा हुआ है 6 पोल। तो ये वेंडिंग के पोल होते हैं, 4 पोल, 6 पोल, 8 पोल, इस तरह की वेंडिंग होती है। तो आगे क्लास बी लिखा हुआ है। ये इधर इसके कनेक्शन लिखे हुए हैं, रेड और ऑरेंज, इसमें कैपेसिटर लगेगा। ब्लैक और वाइट इसकी मेन है। तो ठीक है दोस्तों, हम इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसके बैरिंग चेंज करेंगे हम। 1201Z का बैरिंग है इसमें। तो अभी हम आपको चला के इसकी आवाज़ भी सुनाते हैं कि आवाज़ किस तरह की लेकिन दिखा रही है। ये हमने ओपन रख के चला रहे हैं इसको सीरियस मोड पे। ये देख रहे हैं, बिल्कुल भी जोर नहीं ले रही। अभी ये झटके से चलना शुरू हो गया, आवाज़ काफ़ी आ रही है। तो अभी हम इसको चेंज करेंगे इसके बैरिंग। तो ठीक है दोस्तों, इसको हम खोलते हैं। तो इसके स्क्रू तो हमने पहले से ओपन किए हुए। आप एक साइड पे इसको मार्क कर दें ताकि निशान आगे पीछे ना जाए। तो इसको हम अब ओपन करेंगे। ये हमने मार्क कर दिया है, तो इसको हम हैम्बर करके तो इसको निकालेंगे। हल्का सा आप वुड का पीस लेके या कोई भी नरम चीज़ पे इसको हैम्बर कर सकते हैं। तो हल्का सा हैम्बर करेंगे तो ये निकल जाएगी बाहर। वैसे हमने ये ओपन की हुई है पहले ही, आपको दिखाने के लिए। ये ना, ये देखें, ये बैरिंग कंडीशन आप देख सकते हैं। तो बिल्कुल जो है ना जाम है। तो इसकी जगह हम नया लगाएंगे बैरिंग। तो इसको अब पहले इसको साफ कर लेंगे रेगमार से, और बाद में इसको निकालेंगे हम। अब हम इसको एक तरफ से पकड़ के और इधर चोट लगाएंगे तो ये नीचे वाला हिस्सा भी उतर जाएगा। तो हल्की हल्की चारों तरफ घुमा के साइडों पे चोट लगानी है। 1-2 लाख दिखाएगा। तो इसी तरह घुमा के लगानी, एक तरफ ना लगे ताकि साइड से तिरछा ना निकले टापा। जो साइड बॉडी है वो तिरछी ना निकले। ये देखो ओपन हो गया। इसके अंदर भी आप देखेंगे एक रिंग पड़ा हुआ है फाइबर का, रेड कलर का, और एक मज़ीद इसके ऊपर स्पेस दी हुई है। और उसमें भी आपको दिखा देते हैं दूसरी साइड में जिधर वाइंडिंग है। इसमें भी आप देख रहे हो एक स्पेसर पड़ा हुआ है, स्पेसर रिंग। तो ये बैरिंग को चक नहीं भरने देता, अंदर जो स्टक नहीं होता बॉडी के अंदर, इस वजह से ये इस्तेमाल करते हैं। तो बैरिंग को पुश कर देता है और मज़ीद स्पेस देने के लिए जो ये रखते हैं। तो हम इसको निकाल के तो इसकी जगह नए बैरिंग डालते हैं। देख लेते हैं नीचे वाले दोनों डलेंगे या एक डलेगा। तो ये हम लें। इसमें बैरिंग आप अच्छे वाला यूज़ करें, क्योंकि हीट में इसमें चलना होता है, काफ़ी ज़्यादा हीट होती है। और दूसरा ये होता है कि ये हल्के बैरिंग होंगे तो लगाते लगाते भी वो ब्रेक हो जाते हैं, जाम हो जाते हैं अक्सर। तो इसलिए बैरिंग इसमें अच्छा इस्तेमाल करें।
तो ठीक है दोस्तों, हम इसको दिखाते हैं आपको मज़ीद आगे। हाँ, तो ये बैरिंग चेक करने का तरीका ये होता है कि इसमें प्ले चेक करनी होती है। ये दोनों तरफ होती है, ये ऐसे भी और दूसरी तरफ ये अंदर वाली साइड। तो इसमें ये वाली प्ले आ रही है और दूसरा बैरिंग जो देखेंगे वो हार्ड हुआ है। ये चल तो सकता है लेकिन इसका रिस्क नहीं लेंगे हम, इसको ग्रीस दे के चला भी सकते हैं, लेकिन हमें निकाल के दोनों नए एक जैसे बैरिंग हो जाएंगे। तो इसको निकालने के लिए आप पुलर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इधर तो पुलर इस्तेमाल हो सकता है, इधर पुलर नहीं इस्तेमाल होगा क्योंकि इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा है। तो इसके लिए आप रेंच, छेनी, ये चाबी, ये तीनों चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन करना आराम से है ताकि शाफ्ट डैमेज ना हो, टेढ़ी ना हो। तो इसको हम निकालेंगे इसी से चोट लगा के। ये चाबी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको घुमा के आपने इस्तेमाल करना है। आपने दोनों तरफ से पकड़ना, दो उंगलियां उधर हलें, दो उंगलियां उधर हलें, तो फिर चोट लगाएं और घुमाते जाएं। तो ये काफ़ी निकल चुका है। तो मज़ीद आपको दिखाते हैं।